नमस्कार बच्चों, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल RKY कोचिंग सेंटर पर। मैं राजेश कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं और आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को, ताकि नया वीडियो आपको मिलते रहें। आज हम बताने वाले हैं बर्ड्स का नेम एंड पिक्चर्स, पक्षियों का नाम और चित्र के बारे में। तो आप लोग जो है वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और हमारे साथ जुड़े रहें। सभी पक्षी का नाम जो है हम बताएंगे और जो है चित्र दिखाएंगे आप लोगों को, कौन सा पक्षी कैसा दिखता है। जैसे इसमें हो गया कबूतर है, गोरैया, मोर, उल्लू, मुर्गा, कौवा कैसा दिखता है। PEACOCK पिकॉक, पिकॉक माने मोर। CUCKOO कक्कू, कक्कू माने कोयल। PIGEON पिजन, पिजन माने कबूतर। CROW क्रो, क्रो, क्रो माने कौवा। EAGLE ईगल, ईगल माने गरुड़। VULTURE वल्चर, वल्चर माने गिद्ध। KITE काइट, काइट माने चील। FALCON फाल्कन, फाल्कन माने बाज। OWL आउल, आउल माने उल्लू। NIGHTINGALE नाइटिंगल, नाइटिंगल माने बुलबुल। PATRIDGE पैट्रीज, पैट्रीज माने तितर। SPARROW स्पैरो, स्पैरो माने गोरैया। COCK कॉक, कॉक माने मुर्गा। बतख। DUCK डक, डक माने बतख। SWAN स्वान, स्वान माने हंस। For more updates, subscribe to our channel and click the bell icon.